Aku pantai. Nawa siya kasi na. Patawad. Ha? चलिए मारिए मारिए ना हम नहीं मार ली तू अब आगे आओ तो हमें से कुछ याद है मतलब आगे आओ अब हमें से तो दूधू में मार ली हाँ फिर घाट जी तो ये है घाट तो कुछ हमरा लगी नहीं कहनो घाट को ये वाला ताड़ी घाट ये आपको वही बात काई की ये है ये कहनो तारी घाट को नहीं खिलाने कहनो पूरी ने घाट वाले फुर्ती वाला कुछ नहीं बोलते कि मुर्गा बाकेगार नहीं होगा है निकाला गणिया पूजा पे बोल रहा हूँ ना महतो जी के बात बता रहे हैं संपत्ति भी कभी नहीं कुटुंब जी के ले लो हाँ कुटुंब अंतिम में आज इन्हीं से अथी करवाना पूरा मान से पर अरे सलाद ही नहीं डाल लिया एक दिन गड़ाई के हमारी बनी दिया मछली गड़ाई मछली बनी दिया बहुत रनिंग पीरियड में ले हाड़ी में मुर्गा बना ले बहन है
है माँ वो जो चुपचाप करो छोड़ो चुपचाप सब जगह में रोशन मिल जाए चुपचाप वाला ये वो पचौड़ी में को मार गया सही है और एक सिपाह में जी के कोरोना से न खड़ा ये तो फांसी लगा बस मुझे फांसी लगे बहन करेजे में तो लड़ा लिया आदमी जन्म लेना है हाँ जी बात गाड़ी बात बदल के बड़का तोहफा हो गए कुछ गलती कुछ तभिए नहीं देती ज़्यादा भाव बढ़ गया पहले अब इनका मारा है कच्चा गुड्डू जी के शादी नहीं हम कराइए देते हम अपने जाने शादी तो इनका बाल बच्चा हो गया हमरा करा था तोरा सला तोरा से कराने इंडिया जानते कि हाँ पीरल है मास्टर साहब हम पीबे नहीं करबो कुछ हम लेबे नहीं करबो उठाबो ना जी नहीं वही तो हम है नहीं तू दोनों ला पहले पिया नहीं आता मुँह में लड़वा लगी चिवा कैसन लगलो मीठो से मीठ ठीक है क्या हाल हो गया आदमी कहला कि मुर्गा का चोखा तो खेला है नहीं खिला घास के खाइए निम्मन से खाइए अभी तो शुरू है कोई बढ़िया चोखा बढ़िया है ना ये से कहते हैं एक बार हमको ले चलिए अपना गांव नहीं कि वहाँ भी हम चोखा बना देंगे हम ही प्रोग्राम रहेगा नहीं